हेलो दोस्तों, मैं मिस्टर ग्रीन म्यूजिक आप लोगों का मेरे चैनल पर स्वागत करता हूं। यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन पर भी क्लिक कर लें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप लोगों को पता चल जाए। यहां पर मिलती है रिपेयरिंग के बारे में वीडियो, इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड वीडियो, तो देखते रहिए चैनल और आप देखते हैं हम अपनी वीडियो। 12,000 वाट डीवीडी और 155 मैग्नेट के दो स्पीकर जो कि 12 इंची है और बॉक्स नहीं है, ये पेटी है 12 इंच की जो कि आप देख रहे हो। ये अभी अभी फिटिंग किया है ट्रैक्टर पे।